दोस्त, जब मस्जिद में जगह नहीं मिली तो लोग आ गए मस्जिद के बाहर नमाज पढ़ने के लिए। और इतनी बर्फ़बारी में लोगों ने ये नहीं देखा कि यहाँ बर्फ़ पड़ रहा है या क्या पड़ रहा है। यहाँ बर्फ़ की बारिश हो रही थी और लोग इसी में नमाज पढ़ रहे थे। ये थी अल्लाह से मोहब्बत और दीन की असली समझ। आपको क्या लगता है? आप अपनी राय ज़रूर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये वायरल वीडियो रसिया से है।